हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है नोटिफिकेशन साउंड चेंज कैसे करेगा। इसमें पास ये है पोको का फ़ोन। वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऐसा इंटरफेस सिग्नल मिल जाता है। आपको यहाँ पे फिर जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन पे एंड यहाँ पे इसके बाद आपको नोटिफिकेशन साउंड पे जाना है एंड यहाँ पे आपको माई अकाउंट पे जाएंगे। माई अकाउंट पे जाने के बाद आपको रिंगटोन पे जाना है एंड यहाँ पे आपको फिर कोई सा भी सेट करना है रिंगटोन। यहाँ पे ये सेट करके अप्लाई पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये सब। यहाँ पे नोटिफिकेशन सेट करूँगी एंड यहाँ पे आपका चेंज हो जाएगा। आई होप आपको नोटिफिकेशन चेंज करना आ गया होगा। साउंड है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।